ओ शिट, मेरी कटोरी वाली कैंडी टूट गई। पापा ये देखो, मेरी कटोरी वाली कैंडी टूटकर चूर चूर हो गई। अरे पिंकी बेटा, इसमें रोने की क्या बात है? टूट गई तो टूट जाने दो, मैं तुम्हें पहले से भी सुंदर कटोरी वाली कैंडी बनाकर दूंगा। दोस्तों, मेरी बेटी पिंकी की कटोरी वाली कैंडी टूट चुकी है। अब मैं उसके लिए दूसरी कटोरी वाली कैंडी बना रहा हूँ। लेकिन मैं इतनी मेहनत से कैंडी बनाता हूँ, लेकिन कोई भी मेरी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता। और ये देखो, फाइनली पिंकी के लिए कटोरी वाली कैंडी बन गई। चलो इस कटोरी में नींबू पानी बना लेता हूँ, पिंकी बेटी देखेगी तो काफी खुश हो जाएगी। ये लो पिंकी बेटा अपनी कटोरी वाली कैंडी। थैंक यू पापा।